अस्सलाम वालेकुम गाइस, अपनी नई वीडियो में आपको खुशामदीद कहते हैं। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। ये हमारे पास एक जापानी वैगन आ रही है आज। इसके सस्पेंशन का काम है और इसमें एक तो व्हील बेयरिंग भी है, इसके चिमटे एंड और स्टीयरिंग का काम है और शॉक्स भी ना। ये नट इसका टाइट था बहुत ज़्यादा। ये एंड खोल के ये एक्सेल का भी काम है इसका। ये एक्सेल है इसका, ये चिमटा बोलते हैं इसे, बॉल जॉइंट। ये भी ख़राब है इसका सारा। ये स्टीयरिंग का अंदर वाली सब्जी है, क्रॉस बोलते हैं इसे। यहाँ से खुलेगा तो स्टीयरिंग निकलेगा बाहर। ये आ गई स्टीयरिंग बाहर। अब ये सारी चीज़ें जाएंगी फराद के पास। इसमें जो चीज़ें नहीं पड़ेंगी वो जो रिपेयर होंगी वो सारी चीज़ें, इसमें पार्ट चल चीज़ें लेके ख़राब वाले को देते हैं, फिर वो फिट करता है जो ख़राब है। ये हमारा सामान सारा वापस आ गया, हम इसे अब जोड़ना शुरू कर रहे हैं। हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और लाइक भी। हम इस चिमटा चिमटा है ये लगा के, ये एक्सेल है इसका। इसका लगा के हम सारे काम इसके चेक करेंगे, साथ साथ नट बोल्ट इसके। तो एंड भी इसका भी डिस्क क्लिपर और प्लेट लगेगी साथ। ये एक्सेल का नट है इसका। ये एंड ये अंदर वाला क्रॉस है जो हमने खोला था स्टीयरिंग निकालने के लिए। ये लगा के हम इसे, ये हो गई हमारी फिटिंग सारी कंप्लीट इसकी। ये अब व्हील लग गया इसका, व्हील टाइट करके फिर इसकी ट्राई लेंगे हम, चेक करेंगे इंशाल्लाह भी सब ठीक है। ये ऑयल इसका गेयर ऑयल ड्रेन किया था इसका, तो वो भी डालना पड़ता है।